रूस यूक्रेन युद्ध से जुड़ी हुई इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। अमेरिकी अखबार द न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा ये किया है कि यूक्रेन की सेना ने गलती से अपने ही 3 शहरों पर मिसाइलें बरसा दी। दावा ये भी किया गया है कि जेलेंस्की के सैनिकों ने सेना पर निशाना साधकर जो मिसाइलें दागी हैं वो कीव, डोनेट्स्क और क्रामाटोर्स्क शहरों पर गिरी, जिससे वहां भारी नुकसान हुआ है। खबर तो ये भी है कि इन शहरों में गिरी मिसाइलों की चपेट में आकर कई इमारतें तबाह हो गई। और इसके मुताबिक यूक्रेन की सेना ने अमेरिकी हथियारों से अपने ही शहरों को निशाना बनाया है। तारीख 26 सितंबर 2022, वक्त शाम 6 बजे, जगह पूर्वी यूक्रेन का क्रामाटोर्स्क इलाका, टारगेट रूस का रेडार सिस्टम। लेकिन धमाका एक घर में हुआ और इस धमाके के आरोप रूस पर लगे। दावा यहां तक किया गया कि रूस यूक्रेन के आम नागरिकों को निशाना बना रहा है। इसके बाद दुनिया भर में पुतिन के खिलाफ अभियान चलाया गया। यूक्रेन की तरफ से इसे रूस की हैवानियत तक करार दे दिया गया। लेकिन अब जो सच सामने आया है उसने यूक्रेन की सेना और उसकी ट्रेनिंग पर ही सवाल खड़े कर दिए हैं। जब चूक गई यूक्रेन की मिसाइल, निशाने पर था रूस का रेडार सिस्टम, लेकिन टारगेट बना एक घर। 26 सितंबर की शाम करीब 6 बजे रूस के रेडार सिस्टम को निशाना बनाते हुए यूक्रेन की सेना ने AGM-88B मिसाइल लॉन्च की। लेकिन मिसाइल ने अपने टारगेट को मिस कर दिया और वो एक घर पर जा गिरी, जिसमें वहां मौजूद 3 लोग घायल हो गए। डोनेट्स्क के शहरों में भी गिरी, जिससे वहां भारी नुकसान हुआ और इन मिसाइलों की चपेट में आकर कई इमारतों को नुकसान पहुंचा। नवंबर में भी मिसफायर हुई थी मिसाइल। पोलैंड में जा गिरी थी 2 मिसाइल। सितंबर में मिसफायर मिसाइल का सच भले ही अब सामने आ रहा हो, लेकिन इसी महीने की 15 तारीख को एक नहीं बल्कि 2 मिसाइलों ने अपना टारगेट मिस किया था। ऐसा तब हुआ जब 15 नवंबर को रूस ने यूक्रेन के कई शहरों को टारगेट करके मिसाइल हमला किया। यूक्रेन की राजधानी कीव, खार्किव, लीव और पोल्टेवा शहरों पर कई मिसाइलें दागी गईं। इसके बाद जब यूक्रेन ने मिसाइल से ही जवाबी हमला किया तो 2 मिसाइल की हवा में ही दिशा बदल गई, जिसके बाद वो पोलैंड में जाकर गिरी, जिसमें 2 लोगों की मौत हो गई। इसके बाद पहले तो दावा किया गया कि रूस की तरफ से ये मिसाइल पोलैंड में दागी गई हैं, लेकिन बाद में अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन, नेटो चीफ और पोलैंड के प्रेसिडेंट ने रूस को क्लीन चिट दे दी थी और प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन में सामने आया कि ये मिसाइलें यूक्रेनी सैनिकों की जवाबी कार्रवाई के बाद पोलैंड में जा गिरी। रूस से जंग के बीच यूक्रेन की सेना पर बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। दावा किया जा रहा है कि रूस को टारगेट करने वाली मिसाइल मिस टाइम हिट होकर यूक्रेन को नुकसान पहुंचाएगी। हालांकि इस दावे पर अब तक यूक्रेन की तरफ से कोई बयान सामने नहीं आया। मिसफायर मिसाइल से बड़ी दहशत। लगातार मिसफायर से सहमे यूक्रेन के लोग। बीते 9 महीने से रूस की तरफ से जारी ताबड़तोड़ हमलों के बाद यूक्रेन में पहले से ही लोग दहशत में हैं। ऐसे में यूक्रेन की मिसाइल जिस तरह से टारगेट मिस कर रही हैं, उसने यूक्रेन के लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। हालांकि यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री ने इस मामले में अभी तक कोई जवाब नहीं दिया है। हालांकि जांच में इस बात का खुलासा नहीं हो पाया है कि यूक्रेन ने जानबूझकर ऐसा किया था या फिर मिसाइल ने हवा में पहुंचते ही वाकई टारगेट मिस कर दिया। इसके बावजूद अगर ऐसी घटनाएं बार बार होती हैं, तो इससे यूक्रेन को कई तरह के नुकसान उठाने पड़ सकते हैं। मसलन इससे लगातार यूक्रेन के लोगों की जान को खतरा बना रहेगा। रूस इंटरनेशनल स्टेज पर इस तरह के मिसफायर को यूक्रेन की छवि बिगाड़ने के लिए इस्तेमाल करेगा। यूक्रेन रूस को सार्वजनिक स्थानों पर हमले के मामले में घेर नहीं पाएगा। ऐसे में रूस खुद सार्वजनिक स्थानों पर हमला कर यूक्रेन को घेर सकता है।
यूक्रेन की तरफ से जो मिसाइलें मिसफायर हो रही हैं, वो उसे अमेरिका से मिली हैं। ऐसे में अमेरिका की छवि भी दुनिया में खराब हो रही है। भले ही यूक्रेन के सैनिक सही से मिसाइल को लॉन्च न कर पा रहे हों, लेकिन कहीं न कहीं सवाल अमेरिका की AGM-88B मिसाइल और नासेम्स एयर डिफेंस सिस्टम पर भी उठ रहे हैं कि कहीं इन मिसाइल सिस्टम में ही कोई खामी तो नहीं जो हवा में जाकर अपना टारगेट मिस कर रही है। और चलिए अब आपको बताते हैं कि यूक्रेन महायुद्ध में जो मिसाइल लगातार मिसफायर हो रही है उसकी ताकत क्या है, वो कितनी खतरनाक है और यूक्रेन को वो कहां से मिली है। तो अमेरिका से मिली AGM-88 एक हाई स्पीड एंटी रेडिएशन मिसाइल है। AGM-88B ग्राउंड टारगेट को तबाह करने के लिए दागी जाती है। ये मिसाइल एयर डिफेंस सिस्टम और रडार सिस्टम को तबाह करती है। वियतनाम वॉर के बाद अमेरिका ने इसे बनाया था। इसके साथ ही अमेरिकी नेवी एयरफोर्स ने इस मिसाइल सिस्टम को विकसित किया था। एयर मिसाइल साइट्स के रडार सिस्टम के रेडिएशन को पकड़ती है। एक बार लॉन्च होने के बाद मिसाइल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को ढूंढती है। इसके साथ ही मिसाइल के वॉरहेड में लगा 40 पाउंड विस्फोटक धमाका करता है। रूस और यूक्रेन के बीच जंग और भी भीषण होती जाती है। सेना पीछे हटने के बाद से ही खेरसोन पर रूस के हमले तेज हो गए हैं। इन हमलों में न केवल शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा, बल्कि आम लोगों की भी जान जा रही है। यूक्रेन के खेरसोन पर रूसी सेना की बमबारी जारी है। रूसी सेना की मिसाइलें लगातार शहर पर कहर बनकर टूट रही हैं। शुक्रवार